मौलवी छड़ गया अल्लाह वास्ते लमाई माल, मौलवी छड़ गया अल्लाह वास्ते लमाई माल, तीन बेवाएं इक्की बचे पिछले साल। मौलवी छड़ गया अल्लाह वास्ते लमाई माल, तीन बेवाएं इक्की बच्चे पिछले साल, और उससे शादी जानलेवा हो सकती है, छठी बार वो फिर बेवा हो सकती है। और इस मौसम बरसात में देखो साढ़े सात की होया, मी बरसा था अद्धा घंटा कोठा दो दिन चोया, पलट के इस मौसम बरसात में देखो साढ़े सात की होया, मी बरसा था अद्धा घंटा कोठा दो दिन चोया, पलट के दूल्हा ऐसा भागा फिर नहीं वापस आया, सुबह सवेरे दुल्हन ने जब अपने मुंह को धोया, पलट के दूल्हा ऐसा भागा फिर नहीं वापस आया, सुबह सवेरे दुल्हन ने जब अपने मुंह को धोया, शादी वाले दिन वो लड़की आखिरी बार थी रोई, बाद में लड़का कुल हयाती बांगे मार के रोया। शादी वाले दिन वो लड़की आखिरी बार थी रोई, बाद में लड़का कुल हयाती बांगे मार के रोया, और फेरी उसने हमसे अखियां परसों से, बैठ रही हैं मुंह पर मक्खियां परसों से, फेरी उसने हमसे अखियां परसों से, बैठ रही हैं मुंह पर मक्खियां परसों से, पेंजा चाड़ा उसके चारों भाइयों ने, सेक रहे हैं दोनों बखियां परसों से। पेंजा चाड़ा उसके चारों भाइयों ने, सेक रहे हैं दोनों बखियां परसों से, और बैठे बैठे अचन चेते नवी पसूड़ी पड़ सकती है, काले पूंड की खैर है लेकिन शहद की मक्खी लड़ सकती है। अंसारी साहब जी कह रहा के बीवी ऐसा गोरख तंदा है जो पल्ले पड़ नहीं सकता, कल जिस बात पे खुश थी आज वो उसी गल पर लड़ सकती है, जोजा माजदा जोजा माजदा वो जासूस है जो दो मिनट के अंदर अंदर दिल की सतवीं तह के अंदर बैठी गाल को फड़ सकती है। और एक पेंडू गजल है कि सिखर दोपहरे सबसे छुपकर आंब पर चढ़ाया करते थे, शिखर दोपहरे सबसे छुपकर आंब पर चढ़ाया करते थे, मुंह सुज पड़ोला होता था जब डेंगू लड़ाया करते थे,
वो पिंड के छपड़कंडे हमको मिलने आया करती थी। वो पिंड के छपड़कंडे हमको मिलने आया करती थी। तीफा गामा फज्जा मन्ना मुफ्त में सड़या करते थे। वो पिंड के छपड़कंडे हमको मिलने आया करती थी। तीफा गामा फजा मन्ना मुफ्त में सड़या करते थे। वो हर एक काम में अग्गे था, हम हर एक बात में फाड़ी थे। वो सबक मुका के बह जाता, हम पेंसिल कड़या करते थे। मेरी बेबे रिश्ता लेकर उसके घर जब पहुंची थी, वो कॉलेज जाया करती थी, हम दर्स में पढ़या करते थे। और बेफजूल सी गाल पर अड़कर सोते रहे। बेफजूल सी गाल पर अड़कर सोते रहे। तुपे पे पे सड़ गए, सड़कर सोते रहे।